जैसे कि आजकल नवरात्रे चल रहे हैं और नवरात्रों के टाइम पर सभी के ही 9-9 दिन की फास्ट तो होते ही हैं। हमारे यहाँ पर भी एक ऐसे गेस्ट आए जिनके थे 9 दिन के व्रत और मैं उनके लिए क्या ऐसा स्पेशल बनाती जो व्रत में भी खा पाते। तो उन्होंने बोला कि आज तो मेरा कुछ ना कुछ फलारी रेसिपी खाने का ही मन है क्योंकि दोपहर के टाइम मैं यही खाना खाती हूँ। अब वो घर तो आ गई लेकिन मुझे ऐसे कुछ ख़ास नहीं पता था, तो देखा कि साबूदाना तो मैंने भिगोया था 1 दिन पहले, सोचा था खिचड़ी बनाऊँगी लेकिन मैंने कहा अब कोई गेस्ट आया उसके सामने साबूदाने की खिचड़ी क्या ही सर्व करनी। तो फटाफट से ना मैंने आलू, साबूदाना और सारे मसाले मिक्स करके ना इस तरीके से चटपटी-सी साबूदाने के वड़े जो है फ्राई कर लिए, एकदम क्रिस्पी करारा होने तक। उसके बाद ना गरमा-गरम इसे सर्व